मुझ जैसे गरीब बंदे के पास ये वो कहाँ से आ गया और ये कौन लोग हैं जो मेरे साथ सेल्फी ले रहे हैं। आइए आपको बताता हूँ। मैं मौसम अच्छा होने की वजह से फिर मैंने नहाने का सोच ही लिया। मैं अपने गांव की खूबसूरती को एंजॉय करते हुए अपने दुकान की तरफ जा रहा था कि आगे दो बच्चों ने कहा भाई ये क्या कर रहे हो। मैंने कहा भाई कुछ नहीं, आप अपना काम करो, मैं अपना काम कर रहा हूँ। मौसम अच्छा होने की वजह से सब लोग धूप इंजॉय कर रहे थे। मैंने कहा भाई बस भी कर दो, दोबारा मौसम खराब ही ना हो जाए आप लोगों की वजह से। उसके बाद मेरे बहुत ही प्यारे दोस्त आ गए। उन्होंने कहा कि भाई एक फोटो ही हो जाए, जिंदगी का तो कोई पता नहीं चलता। फिर मैंने कहा भाई आज आप बहुत प्यारे लग रहे हो, आप बैठे रहो, आपकी एक वीडियो ही बना लूं। अपने दोस्त की रिवो के पास चौकियां मारते हुए फिर मैं अपनी दुकान की तरफ चला गया, जहां पर मैंने अपने प्यारे भतीजे को काम पे लगाया हुआ था कि भाई आप जल्दी जल्दी इसकी सफाई कर लो, फिर हम साथ में बैठकर बोतल पीते हैं। सफाई खत्म होते ही सब लोगों ने मेरे ऊपर हमला कर दिया और कहा कि भाई जल्दी से हमारी बोतल लो। मैंने कहा भाई लाता हूँ, थोड़ी वेट तो करो, क्योंकि इन लोगों ने अभी पूरी दुकान की सफाई नहीं की हुई तो मुझे ये जबरदस्ती बोतल का कह रहे थे। आज के व्लॉग का यहीं पर करते हैं। अगर आपको हमारा व्लॉग अच्छा लगा तो जरूर फॉलो कीजिएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज।